everyone, welcome to one more lecture of 9th standard English. We were doing 1.5 the necklace. We have completed part 1. Before coming to part 2, let's have a quick recap of this part 1. So part 1 is having the characters Matilde, the girl, her husband Mr. Loisel, and then this lady or her friend Madam Forrester. Okay, now what happens here, the girl Matilde, she is born in a poor family. She is beautiful, but she desired to live a family or a life of being royal, rich family, rich clothing, royal palace. She always dreamed to live this royal life. So, but she couldn't, because even though she married to a man who is also not affording this royal things. The man who she married is also a normal lower class man, and he is minor official at Ministry of Education. So whatever she dreamt of being a royal life, of being in a royal life, royal clothes, that also shattered because her husband is not earning that money to fulfill her royal desires. So what happens one day, the husband, he brings a card, invitation card, and in that card they both, husband and wife, are invited to a party, and then she becomes upset that she is not having any dress suitable for that party function. So what happens here, her husband gives her the 400 franc which he saved to buy a gun for her friend's entertainment. तो वो 400 franc जो है अपनी wife को देता है gown या फिर कुछ अच्छा सा dress खरीदने के लिए. She buys the gown or dress and then she starts crying again because she don't have any jewelry to wear over that dress. So she goes to her friend's house, that is Madam Forrester के घर जाती है और वो अपनी problem share करती है कि she is not having any jewelry over her to wear over that gown. So the Madam Forrester was very kind and helpful. She lent her all the jewelry which she was having. So this Matilde, she chose the diamond necklace. She loved a diamond necklace, and then she chose that diamond necklace, and then she attend that party. In that party she looks very beautiful because of that 400 franc dress and that diamond necklace. While returning from the party, when they reach home, she sees that she lost that necklace of her friend, and she starts crying. Then she and her husband, they both are in fear because they lost the necklace, diamond necklace, and diamonds are very costly. So and they lost that diamond necklace of someone else, that is of that Madam Forrester, friend of Matilde. Now next, what happened after that will continue in part 2. Now first paragraph, they looked in the folds of her dress, in the folds of her cloak, in her pockets, everywhere, but they couldn't find it. Then after they thought that उनको पता चल गया कि वो नेकलेस गुम हो गया, देन स्टार्टेड सर्चिंग एवरीवेयर इन द फोल्ड ऑफ ड्रेस. वो उनको ऐसा लगा कि कहीं ड्रेस जो पहनी थी उसमें कहीं अटका तो नहीं ड्रेस. दे स्टार्टेड सर्चिंग इन दैट ड्रेस, इन द फोल्ड ऑफ क्लोक. क्लोक मतलब एक जैकेट टाइप रहता है जो ड्रेस के ऊपर पहनते हैं, उसको बोलते हैं फ्लोक. इन द फ्लोक के पॉकेट में लोग देखने लगे, बट दे कुड नॉट फाइंड दैट नेकलेस. Are you sure you still had it on when you left the hall? He asks. तो उसका जो हस्बैंड है वो उसको पूछता है मैटिल्डे को कि तुमको याद है कि तुमने वो हॉल में नेकलेस को देखा था कि क्या वो हॉल में गुम हुआ या रास्ते में गुम हुआ था. Are you sure that you were wearing that necklace in the hall? क्या वो हॉल में रहने के टाइम पे भी क्या वो नेकलेस तुम्हारे गले में था? He is asking like that. She says yes. I touched it in the hall at the ministry. तो वो बोलती है हाँ मैंने वो हॉल में नेकलेस को टच किया था, वो मेरे पास था. बट इफ़ यू हैड लॉस्ट इट इन द स्ट्रीट वी वुड हैव हर्ड इट फॉल, इट मस्ट बी इन द कैब. तो हस्बैंड बोलता है कि अगर तुमने कहीं रास्ते में गिरा दिया तो हमको गिरने की आवाज़ आती थी, बट गिरने की आवाज़ भी नहीं आई. तो हो सकता है इट कुड बी इन द कैब, हो सकता है कि वो जो टैक्सी में लोग आए थे शायद वो टैक्सी में वो गिर गया होगा या फिर छुट गया होगा. Then next she says yes, that's probably it. Did you take his number?
तो वो बोलती है हाँ शायद हो सकता है, प्रोबेबली मतलब मेबी शायद ऐसा हो सकता है कि हाँ उन्होंने कैब में या टैक्सी में वो नेकलेस गिर गया होगा। क्या तुमने वो कैब या टैक्सी का नंबर नोट किया था? तो ही सेज नो। दे स्टेड एट ईच अदर स्टंट एंड एट लास्ट लॉयस पुट हिज क्लोथ ऑन अगेन एंड गोइंग बैक ही सेड ओवर द होल रूट वी वॉक एंड सी इफ आई कैन फाइंड इट। तो जब वो बोलता है कि नहीं मैंने नंबर नोटिस नहीं किया था, तो वो लोग दोनों एक दूसरे को देखते एकदम डर में, एकदम घबरा के, एकदम शॉक में होके वो लोग देखते हैं। देन व्हाट हैपेंड नेक्स्ट, जो लॉयसल रहता है मिस्टर लॉयसल हस्बैंड ऑफ मिकेले, ही वेयर्स हिज क्लोथ एंड देन ही गोज बैक अगेन टू द सेम रूट जहाँ से वो लोग आए थे, जो रास्ते से वो लोग आए थे। वो बोलते हैं कि मैं फिर से वही सेम रास्ते पर जाऊँगा, अगर मुझे वो रास्ते पर नेकलेस दिख गया तो ही विल ब्रिंग इट बैक। रूट मतलब जो रास्ते से वो लोग आए थे। ओके, ही लेफ्ट शी रिमेंड इन दी है इन हर बॉल ड्रेस ऑल नाइट हर माइंड ब्लैंक हर हस्बैंड रिटर्न एट अबाउट 7 o'clock ही हैड फाउंड नथिंग एंड देन ही लेफ्ट इन द सर्च ऑफ दैट नेकलेस एंड शी वॉज इन द हाउस वेयरिंग हर गाउन बॉल ड्रेस मतलब जो बॉल गाउन होता है ऐसे प्रिंसेस वाला वो पहन के बैठी हुई थी पूरी रात। वो ऐसे ही ब्लैंक होके उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, कुछ याद नहीं आ रहा था कि किधर है। तो शी वॉज सिटिंग ब्लैंक इन हर हाउस हर हस्बैंड रिटर्न एट 7 o'clock 4 o'clock को उन लोग पार्टी से निकले, उन लोग घर आए, फिर वो वापस गया ढूंढने के लिए, फिर वापस वो घर आया 7 o'clock एंड ही फाउंड नथिंग। सो सी हाउ काइंड हर हस्बैंड इज, इंस्टेड ऑफ शाउटिंग ऑन हर कि तुमने नेकलेस गिरा दिया, उसको गुस्सा करने के बजाय वो जाता है आधी रात को अकेला ढूंढने के लिए। ओके, सो हियर दी मैडम Matilda is having very kind and generous husband who is very calm, very loving towards her. Okay, then next paragraph. He went to the police to the newspaper to offer a reward to the cab companies. Everywhere the kindness gleam of hope led him. So क्या करता है? When he find nothing on the street, he goes in the police station में जाता है, newspaper में ad दिखाता है कि अगर necklace मिल गया, अगर किसी को तो और लोग रिटर्न कर देंगे तो ही वुड रिवॉर्ड हिम। देन ही गोज टू द कैब कंपनीज, टैक्सी की कंपनीज में जाते हैं कि कोई कोई टैक्सी में अगर वो नेकलेस दिख गया तो दे कुड रिटर्न हिम। एवरीवेयर द टाइनिएस्ट होप ऑफ ग्रीम, नाउ हियर टाइनिएस्ट ग्लिमर ऑफ होप मतलब एक छोटी सी उम्मीद लेके वो लोग हर जगह ढूंढते रहते हैं, पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट करते हैं, न्यूज़पेपर में रिपोर्ट करते हैं, कैब की कंपनीज में रिपोर्ट करते हैं, विद द स्मॉल होप कि कहीं से तो नेकलेस मिल जाएगा। She waited all day in the despair at this frightful disaster. वो वेट करती रहती पूरा दिन बट कुछ नहीं मिलता। डिस्पेयर मतलब सैड, फ्राइटफुल डिजास्टर मीन्स फ्राइटफुल डिजास्टर मीन जो अनहोनी घटना जो हुई है उनके साथ, दैट इज कॉल्ड फ्राइटफुल डिजास्टर। सो वो पूरा दिन वेट करते रहते बट दे कुड नॉट फाइंड द नेकलेस। देन नेक्स्ट व्हाट हैपेंस, Lois returned in the evening a hollow pale figure. He had found nothing. You must write to your friend, he said. Tell her you have broken the clasp of her necklace and that you are having it mended. It will give you time to look some more. तो जब वो आ जाता है रिटर्न घर पे पुलिस में वगैरह सब कंप्लेन करके, तो वो एकदम पेल रहता है, पेल मतलब एकदम डल, उसका चेहरा एकदम उतरा हुआ रहता है, एकदम सैड रहता है, क्योंकि उसको डायमंड नेकलेस उसकी वाइफ ने घुमा दिया और उसको डायमंड नेकलेस नहीं मिल रहा। तो अपनी वाइफ को वो सजेशन देता है कि अपने फ्रेंड को एक मैसेज सेंड करो और उसमें लिखो कि तुम वो जो डायमंड नेकलेस है उसका क्लास मतलब हुक, नेकलेस में जो हुक रहता है उसको क्लास बोलते हैं। तो वो बोलता है कि अपनी फ्रेंड को मैसेज करो कि जो तुम्हारा जो डायमंड नेकलेस है उसका जो हुक है वो टूट गया है और तुमने उसको रिपेयर करने को दिया है और वो रिपेयर करने के आने के लिए उसको थोड़े से दिन लगेंगे। तो ऐसा वो बोलता है कि अपनी फ्रेंड को मैसेज करने। देन शी रोट एज ए डिटेक्टेड, तो वो वही लिखती है जो उसके हस्बैंड ने डिटेक्ट किया है कि उसका नेकलेस का जो हुक है वो टूट गया है और उसको मेंड करने के लिए दिया, मेंड मतलब रिपेयर करने के लिए दिया है और उसको थोड़े से दिन लगेंगे जब तक वो रिपेयर होके आएगा। तो जब वो ऐसा लिखने को बोलता है तो उसका मतलब ये है कि उनको दिन थोड़े से दिन मिलेंगे वो नेकलेस को ढूंढने के लिए या फिर वो नेकलेस को रिपेयर करने के लिए। दिस वॉज देयर प्लान। ओके, देन नेक्स्ट At the end of 1 week, they had lost all hope and Loisel, who suddenly looked aged, declared, we must consider how to replace the 12. एक हफ्ता हो गया
एंड दे लॉस्ट ऑल होप, जो भी उनके पास उम्मीद थी पुलिस से या फिर कोई कैब कंपनी से, दे लॉस्ट ऑल होप क्योंकि उनके उनको अभी तक कुछ नेकलेस का पता ही नहीं चला. तो व्हाट दे थॉट इज कि दे वुड रिप्लेस इट, रिप्लेस मतलब उस वो नेकलेस के जैसा कुछ नया नेकलेस वो लोग ढूंढ के लेके आएंगे. ओके देन नेक्स्ट एंड सो दे वेंट टू ज्वेलर्स, टू योर ज्वेलर्स looking for a necklace like the other one, consulting their memories, both sick with grief and anguish. Now they search for that same type of necklace, same diamond ke necklace ke liye wo har ek jeweler se jeweler ke paas jaate hain aur unko bolte hain ki ye unki memory jo bhi unke paas jo necklace ka jo bhi unke paas jo bhi design rehta hai unko jo yaad rehta hai wo जो है वो ज्वेलर को दिखा बोलते हैं, डिज़ाइन करके दिखाते हैं उनकी मेमोरी में जैसे भी याद रहता है वो नेकलेस कि नेकलेस ऐसा था, हमको ऐसा नेकलेस चाहिए, आपके पास है क्या. बट दे आर स्टिल इन ग्रीफ एंड एंग्विश, ग्रीफ एंड एंग्विश मतलब सैड एंड सॉरो, फिर भी लोग दुखी है क्योंकि उनको नेकलेस जैसा उनको चाहिए था वैसा वो ज्वेलरी में नहीं मिल रहा था. और उनके पास जितना भी वो याद था उनको नेकलेस की कैसा था, कैसा डायमंड का था, वो लोग जैसा डिज़ाइन करके दे रहे थे वैसा उनको ज्वेलरी शॉप में नहीं मिल रहा था. सो दे वर इन ग्रीफ एंड एंग्विश, दे वर इन सैड एंड सॉरो. इन अ शॉप एट द पैलेस रॉयल they found a string of diamonds which seemed to be exactly what they were looking for. It was worth 40,000 francs. They could have it for 36,000. फिर at last एक shop है जिसका नाम है Palace Royal. They find a necklace exactly like the necklace of Madame Forrester. जो Madame Forrester ने जो Madame Mathilde को जो necklace दिया था वैसे ही उनको एक necklace मिला. And it was of about 40,000 फ्रैंक, इतना कॉस्टली था वो 40,000 फ्रैंक. फिर लोगों ने थोड़ा सा बार्गेन किया, थोड़ा सा उसका भाव किया तो उनको वो नेकलेस दे वे गेटिंग इन 36,000 फ्रैंक. ओके सो दे बेग द ज्वेलर नॉट टू सेल इट फॉर 3 days एंड दे मेड एन अरेंजमेंट दैट ही वुड मेक इट बैक फॉर 34,000 फ्रैंक इफ द अदर नेकलेस वॉज फाउंड बिफोर द एंड ऑफ फेब्रुअरी. तो वो ज्वेलर को लोग बेग करते हैं कि 3 दिन तक ये किसी को मत बेचना क्योंकि दे हैव टू अरेंज दिस 36,000 जो मनी है ये उनको अरेंज करना था क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं था. तो वो लोग जो ज्वेलर है जो उसको लोग बैक करते हैं कि प्लीज़ ये ज्वेलरी 3 दिन तक, ये जो नेकलेस है इसको 3 दिन तक मत बेचना, हम 3 दिन में पूरा पैसा जमा करके लेके आएंगे और एट द एंड ऑफ फेब्रुअरी हमको ये नेकलेस मिल जाएगा. देन लॉयसल हैड 18,000 फ्रैंक विच हिज फादर हैड लेफ्ट हिम, ही वुड बोरो द रेस्ट. तो लॉयसल था मिस्टर लॉयसल हस्बैंड ऑफ मैथिल्डे, उसके पास 18,000 फ्रैंक्स थे जो उसके फादर ने उसको दिए थे. तो वो 18,000 फ्रैंक उसके पास थे और जो ऊपर का जो था ऊपर के जो पैसे थे ही बोरो फ्रॉम हियर एंड देयर, वो यहाँ वहाँ से उधार लेके वो उसने पूरे 36,000 अरेंज किए एंड देन ही गोज टू दी शॉप एंड टेक द नेकलेस. एंड ही डिड बोरो, ही गेव नोट्स made ruinous agreement, dealt with every type of money lender. Then he went to get the new necklace and let down on the jeweler's counter 36,000 francs. तो यहाँ वहाँ से मनी उसने बोरो किया जैसे वैसे होता है, उसने कुछ एग्रीमेंट्स किए लोगों के साथ कि मैं इतने दिन में इतना आपका पैसा दे दूँगा, जो भी उससे पॉसिबल हुआ, जहाँ जहाँ से भी वो पैसा बोरो कर सकता था, जैसे भी वो पैसा बोरो कर सकता था, जैसा भी वो डील कर सकता था लोगों के साथ वैसा उसने किया. और उसने पूरे 36,000 उसने जमा किए और वो जाके उसके ज्वेलर के पास वो दे देता है. रूइनस मीन्स डिस्ट्रेस, हाँ रूइनस मीन्स डिजास्टर. तो जो भी उसका जो डिजास्टर, जो भी उसके जो पर जो डिजास्टर आया था, जो भी उसके पर जो सिचुएशन आई थी, उसने उसको पूरा अरेंज किया. 36,000 उसने उस अरेंज किया और फिर वो जाके दे देता है इसको ज्वेलर को टू बाय दैट नेकलेस. व्हेन मैडम रॉयसल लुक टुक द नेकलेस बैक, मैडम फॉरेस्टर सेड कोल्डली, यू शुड हैव रिटर्न इट सूनर, आई माइट हैव इट. देन द हस्बैंड ब्रिंग द नेकलेस, न्यू नेकलेस वो लेके आता है, अपनी वाइफ को देता है टू रिटर्न बैक इट टू द मैडम फॉरेस्टर, जहाँ से लोग नेकलेस बोरो करके लेके आए थे पार्टी में पहनने के लिए, वो जाके वो उसकी फ्रेंड को दे देती है. और उसकी फ्रेंड बोलती है कि तुमको ये नेकलेस थोड़ा जल्दी देना चाहिए था क्योंकि उसकी ज़रूरत मुझे भी थी, मुझे भी पहनना था ये नेकलेस. देन फ्रॉम देन मैडम लॉयसल न्यू द हॉरिबल लाइफ द वेरी पुअर
But she played her part heroically. The dreadful debt must be paid. She would pay it. They dismissed their maid. They changed their lodging. They rented a garret under the roof. अभी उसने इसको रिटर्न कर दिया उसका नेकलेस जो नया था 36,000 का. नाउ दे आर इन ग्रेट डेट. नाउ डेट मीन्स दिस वाला द साउंड बी इज साइलेंट सो यू प्रोनाउंस इट एज डेट. डेट मीन्स कर्जा. कर्जा जो होता है पैसा लेते हैं और फिर कर्जे में डूब जाते हैं उसको बोलते हैं डेट. सो दे वेर इन दिस ग्रेट डेट ऑफ दिस मनी जो उन्होंने बोरो किया था यहाँ वहाँ से वो नेकलेस खरीदने के लिए. तो उनको वो पैसा जो है लोगों को वापस रिटर्न करना था. तो वो पैसा रिटर्न करने के लिए ऑब्वियसली दे नीड टू हैव सर्टेन सेविंग. पैसा जमा करना चाहिए उनको, सेव करना चाहिए, तभी वो पूरा पैसा वो लोग जहाँ जहाँ से उन्होंने कर्जा लिया था, जहाँ जहाँ से उन्होंने बोरो किया था, उन लोगों को वो दे सकते. तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, अपनी पूरी लाइफ उन लोगों ने चेंज कर दी. कैसे चेंज कर दी? फ्रॉम देन उसके बाद से क्या हुआ, मैडम जो लॉयसल मैडम थी, मैडम मैटिल्डे जो थी, शी हैड अ हॉरिबल लाइफ. उसकी जो ज़िंदगी थी वो हॉरिबल हो गई, बहुत एकदम खतरनाक, थोड़ी सी दुख वाली हो गई. बिकॉज व्हाट हैपेंड हियर, दे वेर इन ग्रेट डेट. बहुत ज़्यादा लोग कर्जे में डूब गए थे और उनको वो कर्जा पे करना था लोगों को जहाँ से उन्होंने बोर किया था. सो व्हाट दे डिड, दे वर्क हार्ड, देन दे डिसमिस देयर मेड. जो उनके घर में जो काम कर रही थी जो मेड थी, वो उन्होंने उस मेड को निकाल दिया. क्योंकि वो मेड के ऊपर अगर उन्होंने स्पेंड किया, मेड का पैसा दिया, तो उनके पास कुछ पैसा नहीं बचेगा. तो मेड को उन्होंने निकाल दिया काम से. देन दे चेंज द लॉजिंग. जो उनका जो बड़ा सा घर था, थोड़ा सा जो भी अच्छा सा घर था, उसको उन लोगों ने चेंज किया. और वो लोग कहीं ऊपर एक गैरेट मतलब छत के ऊपर एक छोटा सा कमरा रहता है, विच इज़ नॉट रियली कम्फर्टेबल, अनकम्फर्टेबल ऐसा कुछ कमरा रहता है छोटा सा, वहाँ पे वो लोग रहने लगते हैं. बिकॉज ये जो ट्रैक रूम था उन लोग का, वो ज़्यादा पैसे कॉस्ट कर रहा था. तो वो लोग छोटे से रूम में जाके, रेंट वाले रूम में जाके वो लोग रहने लग गए छोटे से रूम में. फिर उन लोगों ने अपनी मेड को भी काम से निकाल दिया. तो जो भी हाउस होल्ड का जो काम था वो खुद मैटिल्डे करने लग गई थी. ओके, सो दिस वे दे स्टार्टेड सेविंग द मनी. जहाँ जहाँ से उनको ऐसा लगता था कि अभी हम पैसा बचा सकते हैं, वहाँ वहाँ से वो लोग सेव करके वो पूरा जो उनका जो डेट था, पूरा जो उनका जो कर्जा था, वो लोग सेव कर रहे थे. देन नेक्स्ट शी केम टू नो द ड्रजरी ऑफ हाउस वर्क. शी ऑडियस द लेबर्स ऑफ द किचन. शी वॉश द डिशेज, द डर्टी लिनन. शी कैरिड द गार्बेज डाउन टू द स्ट्रीट एवरी मॉर्निंग एंड कैरिड अप द वाटर, स्टॉपिंग एट ईच लैंडिंग टू कैच अ ब्रीथ एंड ड्रेस लाइक अ कॉमनर. शी हैड टू बार्गेन एट मार्केट, क्वारल, फेस इंसल्ट ओवर एवरी मिजरेबल सॉ. देन उन्होंने मेड को निकाल दिया था. दो दे वेर नॉट फाइनेंशियली इतने कुछ स्टेबल नहीं थे, उसका हस्बैंड इतना कुछ कमाता नहीं था. बट द मिस्टर लॉयसल, उसका जो हस्बैंड है मैटिल्डे का, उसने अपनी बीवी को, मतलब मैटिल्डे को बहुत आराम से रखा था. उसने मेड अरेंज करके रखा था ताकि वो मेड पूरे घर का काम कर सके. तो उन्होंने मेड को निकाल दिया. तो मेड को निकाल दिया तो मेड वाला जो भी काम था, झाड़ू पोछा, घर का काम, गार्बेज का काम, कपड़े धोने का काम, लिनन वाला जो लाइन है, डेट इज़ कपड़ा, ओके, डर्टी कपड़ा जो काम था, ये सब कौन करने लगा, ये सब खुद मैटिल्डे करने लगी. और उसको फिर रियलाइज हुआ उसका डॉर्जरी ऑफ हाउस वर्क, मतलब उसको रियलाइज होने लगा कि घर का काम कैसा रहता है, कितनी मेहनत रहती है उसमें भी. देन शी स्टार्टेड बार्गेनिंग. फिर वो बार्गेन भी करने लग गई. जब भी वो मार्केट जाती थी वो बार्गेन भी करने लग गई लाइक अ कॉमन पीपल. सो वो बार्गेन करके पैसा बचाना चाहती थी. थोड़े से वो झगड़ा भी करने लग जाती थी लोगों के साथ. देन शी वुड फेस इंसल्ट ऑल्सो. लोगों की इंसल्ट भी वो फेस करती थी. बिकॉज शी वॉज लिविंग अ मिजरेबल लाइफ लाइक अ कॉमनर. दो शी ड्रीम ऑफ लिविंग अ रॉयल लाइफ. शी ऑलवेज लिव द रॉयल लाइफ. जितना भी उसके हस्बैंड जो था वो रॉयल लाइफ उसको प्रोवाइड करता था, वो वैसे वो रॉयल लाइफ रहती थी. बट वेन दे रिमूव द मेड, जो भी काम था वो खुद करती थी मेड को रिमूव करने के बाद. तो बार्गेन वगैरह करने लग गई. देन शी फेस द इंसल्ट ओवर एवरी मिजरेबल सॉ. सॉ मीन्स वेरी लो वैल्यू ऑफ अ कॉइन. फ्रेंच का जो बहुत कम वैल्यू वाला कॉइन रहता है उसको सॉ बोलते हैं. जैसे कि इंडिया का जो होता है 4 आना 8 आना, उस टाइप का इंसल्ट उसको फेस करना पड़ता था. 4 लोग बोलते हैं ना, तुम्हारी क्या औकात है, 4 आने की भी औकात नहीं है तुम्हारी. सो दिस वे पीपल यूज टू इंसल्ट हर.
लुकिंग एट हर कंडीशन बिकॉज शी यूज टू ड्रेस लाइक अ कॉमनर. बहुत एकदम प्लेन कपड़े, एकदम सादे सादे पुराने कपड़े तो पहनने लगे बिकॉज शी डोंट वांट टू स्पेंड मनी ऑन द क्लोथ. क्योंकि अगर कपड़ों के ऊपर पैसा खर्चा करेगी तो उसको जो कर्जा उन लोगों ने लिया है, मनी जो उन्होंने बोरो किया है लोगों से, वो उन लोग कभी पे नहीं कर पाएंगी. सो टू सेव दैट मनी शी स्टार्टेड वेयरिंग द कॉमन ओल्ड क्लोथ. तो वैसे उसका जो अटायर था, उसका जो लुक था, ऐसे एकदम गरीबों वाला हो गया था और पीपल दे स्टार्टेड इंसल्टिंग हर. ओके, देन ईच मंथ दे हैड टू पे सम लोन्स, रिन्यू अदर, गेट मोर टाइम. जैसे जैसे उनके पास पैसे आते थे, दे यूज टू पे दैट लोन. जो भी उन्होंने बोरो किया था वो पैसा लोग पे करते थे, और जैसे जब वो पैसा पे करते थे तो उनको नेक्स्ट लोन के लिए उनको ज़्यादा टाइम मिलता था. हर हस्बैंड वर्क एक्स्ट्रा एवरी इवनिंग डूइंग अकाउंट्स फॉर ट्रेड्समैन एंड ऑफन लेट इन टू द नाइट ही सैट कॉपिंग अ मैन्युस्क्रिप्ट एट 5 सोस अ पेज. फिर उसके साथ उसका हस्बैंड ही स्टार्टेड वर्किंग वेरी हार्ड, एक्स्ट्रा टाइम करता था इवनिंग में, फिर थोड़ा सा ट्रेड भी करता था लोगों के साथ. देन ही यूज टू वर्क लेट एट नाइट, पूरी रात को काम करता था, मैन्युस्क्रिप्ट कॉपी करता था. मैन्युस्क्रिप्ट मीन्स रिटन बुक, हैंड बुक. ओके, तो कॉपी करता था एंड यूज टू सेल इट विद 5 सोस. 5 सोस मीन्स, 5 सोस मीन्स सोस, आई टोल्ड यू दैट इट इज़ अ लो वैल्यू कॉइन ऑफ फ्रांस. तो वो 5 सौ के लिए भी वो काम करता था ये मैन्युस्क्रिप्ट वाला. सो सी दिस हाउ दिस स्मॉल, इवन अ स्मॉल सो, एक छोटा छोटा चारा ना भी उनके लिए कितना इम्पोर्टेंट था. वो इतना काम करते थे कि वो छोटा सा चारा ना भी वो लोग कमाना चाहते थे और सेव करना चाहते थे वो डेब्ट को, वो कर्जे को चुकाने के लिए. देन एंड दिस लाइफ लास्टेड 10 ईयर्स एंड एट द एंड ऑफ 10 ईयर्स दे हैड पेड ऑफ एवरीथिंग इवन द इंटरेस्ट. तो ये पूरा 10 साल तक चलता रहा लोगों जो लाइफ, मैटिल्डे और उसका हस्बैंड, ये 10 साल तक इन्होंने ऐसी मेहनत की, ऐसी लाइफ जी, तब जाके उनके पास वो पूरा 36,000 वाला जो डेट था वो पूरा अरेंज हुआ और उन्होंने पूरा वो लोन वगैरह सब पे कर दिया पूरा 10 साल तक. ओके, 10 साल तक उन्होंने ये लाइफ दे लिव्ड. देन मैडम लॉइस लुक्ड ओल्ड नाउ, ऑफन शी ब्रूडेड ओवर द पास्ट, व्हाट वुड हैव हैपेंड इफ शी हैड नॉट लॉस्ट द नेकलेस, हाउ स्ट्रेंज लाइफ इज, हाउ फिकल, हाउ लिटिल इज नीडेड फॉर वन टू बी रूइंड और सेव. अभी 10 साल हो गए जो मैडम लुईस थी वो अभी बूढ़े दिखने लगे. पहले वो बहुत ब्यूटीफुल दिखती थी, अभी वो थोड़ी बूढ़े दिखने लगे. अभी उसने अपना 10 ईयर्स में उसके साथ जो भी हुआ, जैसे वो काम करने लगी, मेहनत करने लगी पैसा कमाने के लिए, तो उसकी ब्यूटी भी फेड हो गई और वो बहुत ज़्यादा टेंशन में और ज़्यादा बहुत बूढ़े दिखने लग गए. ओके, देन शी यूज टू थिंक, फिर वो सोचती थी कभी कभी कि ऑफन शी ब्रूडेड ओवर पास्ट मीन्स सैडली, अनहैप्पीली, या फिर रिग्रेट. वो हमेशा रिग्रेट करने लग जाती थी कि काश अगर नेकलेस नहीं गुम होता तो उनकी लाइफ कैसे होती. ओके, तो अगर नेकलेस नहीं गुम होता तो क्या होता, तो दे वुड हैव लिव्ड नॉर्मल लाइफ. अभी नेकलेस गुम हो गया, फिर 10 ईयर्स तक उन्होंने स्ट्रगल किया पैसे जमा करने के लिए. तो वही सोचती कि हाउ स्ट्रेंज लाइफ इज, लाइफ कितनी अनप्रेडिक्टेबल है. फिकल मतलब चुटकी में, चुटकी में सब कुछ चेंज हो जाता है. चुटकी में कुछ चीज़ें अच्छी भी हो जाती है, कुछ चीज़ें बुरी भी हो जाती है. ओके, सो फिकल मीन्स पलक झपकती सिचुएशन चेंज हो जाती है. तो उसका नेकलेस जो पहन के गई थी उसको पता भी नहीं था कौन से सेकेंड में कितने टाइम में उसका नेकलेस गुम हो गया और वहाँ से उसकी पूरी लाइफ चेंज हो गई. ओके, सो शी इज थिंकिंग दैट कि एक चुटकी में पूरी लाइफ या तो सेव हो सकती है या फिर पूरी लाइफ बर्बाद हो सकती है. वन संडे एज शी वॉज वॉकिंग इन द चैम्स आई सी सडनली शी सॉ मैडम फॉरेस्टर, स्टिल यंग, स्टिल ब्यूटिफुल, स्टिल चार्मिंग. तो एक दिन मेटल डे जो है वॉकिंग पे जाती है, तो उसको एक वॉकिंग पे जाती है, वॉकिंग का जो पार्क है उसका नाम है चैम्स एलिसेस. तो शी सीज मैडम फॉरेस्टर, जो उसकी फ्रेंड जो उसको नेकलेस लेंड करती है, वो फ्रेंड उसको दिखाई देती है इधर पार्क में. एंड द मैडम फॉरेस्टर इज स्टिल ब्यूटिफुल, स्टिल चार्मिंग, स्टिल यंग. वो अभी भी इतनी ब्यूटिफुल खूबसूरत है. ओके, मैडम लॉइस फेल्ट इमोशनल, शुड शी स्पीक टू हर, येस ऑफ कोर्स, एंड नाउ दैट शी हैड पेड शी वुड टेल हर ऑल, व्हाई नॉट. तो मैडम लॉइस जो है थोड़ी इमोशनल हो जाती है क्योंकि वो 10 साल के बाद अपनी फ्रेंड को देखती है और वो खुद को देखती है कि उसकी हालत कैसी बूढ़े जैसी है, उसकी फ्रेंड अभी भी वैसी ही है और ब्यूटीफुल दिखने लगे, तो थोड़ी सी इमोशनल हो जाती है, थोड़ी सैड हो जाती है. तो अपने आप को सोचने लगती है कि क्या मुझे मैडम फॉरेस्टर से बात करना चाहिए,
क्यों नहीं बात करना चाहिए, मैंने तो सब कुछ पे कर दिया, मैंने नेकलेस भी दे दिया, मैंने रेंट जो भी मेरा डेट था वो भी मैंने पे कर दिया, मैं जाके बात करती हूँ। तो दिस वे शी इज थिंकिंग अबाउट इन हर माइंड, ओके शी वेंट अप टू हर, गुड मॉर्निंग जेन। तो वो उधर जाती है मैडम फॉरेस्टर के साथ और उनको ग्रीट करती है, ओके गुड मॉर्निंग जेन। दी अदर एस्टोनिश्ड टू बी एड्रेस सो फेमिलियर बाय दिस कॉमन वुमन डिड नॉट रिकॉग्नाइज हर, शी स्टैमर्ड। मैडम फॉरेस्टर जो है उसको पहचानती नहीं, एस्टोनिश में सरप्राइज हो जाती है मैडम फॉरेस्टर को देख के, क्योंकि मैडम फॉरेस्टर ने उसको 10 साल पहले देखा था और वो बहुत ब्यूटीफुल थी, मैटिल्डे ब्यूटीफुल थी, यंग थी। अब 10 साल के बाद उसके साथ जो भी मिजरी हुई उसके बाद उसका जो पूरा लुक है टेंशन में वो पूरा एकदम खराब हो गया, वो बुढ़े भी दिखने लगे मैटिल्डे। तो मैडम फॉरेस्टर जो रहती है उसको पहचान नहीं पाती, ओके तो मैडम फॉरेस्टर सोचते कि ये इतना मुझे नाम से बुलाने वाली औरत कौन है, ऐसा वो मैडम सोचने लगती है मैडम फॉरेस्टर, क्योंकि वो मैडम मैटिल्डे को नहीं पहचानती बिकॉज ऑफ हर मिजरेबल लुक। तो मैडम फॉरेस्टर उसको स्टैमर्ड होते हुए बोलती है, स्टैमर्ड मतलब हकलाते हुए बोलते हैं ना, ऐसे बार बार पॉज ले लेके जो बोलते हैं उसको बोलते हैं स्टैमर्ड। बट मैडम आई डोंट नो यू मस्ट हैव मेड अ मिस्टेक। तो मैडम फॉरेस्टर उसको बोलती है मैटिल्डे को कि आई डोंट नो हु आर यू, तुमने कुछ गलती की रहेगी पहचानने में, मैं कोई और हूँ, तुम मुझे नहीं बुला रही हो, शायद तुमने कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, तुम किसी और को बुला रही थी। तो ऐसे मैडम फॉरेस्टर बोलती है, नो आई एम मैटिल्डे रॉयसन। नाउ मैटिल्डे गिव्स हर इंट्रोडक्शन, उसको याद दिलाती कि नहीं मैं मैटिल्डे रॉयसन हूँ। हर फ्रेंड अटर्ड अ क्राई, ओ माय पुअर मैटिल्डे हाउ हैव यू चेंज्ड। तो भी मैडम फॉरेस्टर को याद आता है कि मैटिल्डे है और वो बहुत सैड में या हैप्पीली उसको बोलती है कि मैटिल्डे क्या हो गया, तुम इतनी कैसे चेंज हो गई, पहले तुम इतनी ब्यूटीफुल यंग थी, अभी इतने सडन एकदम ऐसे कैसे हो गए एकदम एजेड। यस आई हैव हैड सम हार्ड टाइम्स सिंस आई सॉ लास्ट सॉ यू एंड मेनी मिजरीज एंड ऑल बिकॉज ऑफ यू। नाउ मैटिल्डे जो है मैडम को बोलती है कि हाँ मैं ऐसे चेंज हो गई क्योंकि मैंने बहुत हार्ड टाइम फेस किया है, और जब लास्ट टाइम मैंने आपको देखा था उसके बाद से मैंने बहुत हार्ड टाइम मैंने फेस किया और ये सब हुआ आपकी वजह से। सो शी इज़ ब्लेमिंग हर कि वो जो भी हुआ आपकी वजह से। देन मैडम फॉरेस्टर सेज मी हाउ कैन दैट बी, मैडम फॉरेस्टर बोलती है मैं कैसे तुम्हारे इस मिजरेबल लाइफ का रीज़न हो सकती हूँ। तो शी सेज यू रिमेंबर द डायमंड नेकलेस दैट यू लेंट मी टू वेयर इट टू द मिनिस्ट्री पार्टी। देन मैटिल्डे रिकॉलेक्ट्स हर दैट रिमाइंड हर दैट कि तुमको याद है तुमने मुझे डायमंड नेकलेस दिया था मिनिस्टर की पार्टी पे पहनने के लिए। तो मैडम फॉरेस्टर सेज यस वेल याद है। देन शी सेज मैटिल्डे सेज वेल आई लॉस्ट इट, मैटिल्डे बोलती है मैंने वो गुमा दिया था। देन मैडम फॉरेस्टर सेज व्हाट डू यू मीन यू ब्रॉट इट बैक, मैडम फॉरेस्टर सेज तुम्हारा मतलब क्या है, तुमने तो मुझे वापस दे दिया था वो नेकलेस, तुम गुमा कैसे। तो शी सेज मैटिल्डे सेज आई ब्रॉट यू बैक अनदर एग्जैक्टली लाइक इट एंड इट हैज़ टेकन अस 10 years टू पे फॉर इट, इट वॉज़न ईजी फॉर अस, वी हैड वेरी लिटिल बट एट लास्ट इट इज़ ओवर एंड आई एम वेरी ग्लैड। सो मैडम लॉयसल फाइनली कन्फेस करते हैं कि जो नेकलेस था वो आपका नेकलेस वो गुम गया था और मैंने एग्जैक्टली सेम नेकलेस आपको ला के दिया था डायमंड का, और वो बहुत कॉस्टली था, डायमंड्स आर ऑब्वियसली वेरी कॉस्टली। सो वो बोलते हैं कि बहुत कॉस्टली था और हमने बहुत यहाँ वहाँ से बोरो किया मनी वो नेकलेस खरीदने के लिए, और फिर हम लोग को 10 साल लगा वो मनी सेव करके वापस रिटर्न करने के लिए लोगों को। तो इसकी वजह से उसकी लाइफ इतनी मिजरेबल हो गई, और वो बोलते हैं कि अभी मैं खुश हूँ कि वो फेज जो है हमारा जो 10 साल का जो स्ट्रगल वाला फेज है वो अब ख़त्म हो गया, हमको अभी किसी का कोई पैसा नहीं देना है। तो शी इज़ वेरी ग्लैड, शी इज़ वेरी हैप्पी कि वो फेज जो है उनकी जो लाइफ है 10 साल वाली वो अभी ख़त्म हो गई है, अभी वो दे आर लिविंग नॉर्मल लाइफ। मैडम फॉरेस्टर वॉज स्टन्ड, मैडम फॉरेस्टर जो थी सरप्राइज हो गई थी सुन के। यू से दैट यू ब्रॉट अ डायमंड नेकलेस टू रिप्लेस माई, तो मैडम फॉरेस्टर को बोलती तुमने मुझे रिप्लेस करने के लिए डायमंड नेकलेस सेम टू सेम दिया था। तो मैटिल्डे सेज यस यू डिडंट नोटिस देन दे वर वेरी सिमिलर, तो मैटिल्डे बोलती है हाँ मैंने सेम टू सेम नेकलेस ला के दिया था आपको डायमंड का, आपने उसको नोटिस नहीं किया क्योंकि वो बहुत सेम था, एग्जैक्टली इट वॉज सेम। एंड शी स्माइल विथ प्राउड एंड इनोसेंट प्लेजर, और फिर मैटिल्डे स्माइल करती है प्राउड एंड इनोसेंट प्लेजर, मतलब उसको ऐसा दुख रहता है कि हाँ मैंने दे दिया आपको नया वाला नेकलेस, उसको ऐसे मतलब इनोसेंट प्लेजर मीन्स शुड आई एक्सप्लेन
when you do something good for someone तो कुछ अलग से स्माइल आती है फेस पे, उसको इनोसेंट प्लेजर बोलते हैं। तो यहाँ पे मेटल देने जो है डायमंड, रियल डायमंड नेकलेस जो देती है मिस्टर फॉरेस्टर को, और फिर बोलते हैं हाँ मैंने ही वो नया नेकलेस आपको ला के दिया। सो दिस इज कॉल्ड इनोसेंट प्लेजर स्माइल। ओके, मैडम फॉरेस्टर डीपली मूव्ड टू बोथ हर हैंड्स। Oh my poor metal day, mine was imitation, it was worth 500 franc at most. तो मैडम मेटल डे जो है थोड़ी सी एकदम शॉक हो जाती है वो, नो सॉरी नॉट मैडम मेटल डे, मैडम फॉरेस्टर जो है थोड़ी सी शॉक हो जाती है, थोड़ी सी सैड हो जाती है, और वो मेटल डे का हाथ पकड़ के बोलती है कि मेटल डे मेरा जो नेकलेस था वो इमिटेशन था, इमिटेशन मतलब नकली डायमंड का नेकलेस था और वो सिर्फ 400 फ्रैंक्स का था। सो हियर द स्टोरीज is ending over here. तो मैडम फॉरेस्टर उसको बोलती है कि जो मेरा नेकलेस था वो असली डायमंड का नेकलेस नहीं था, वो नकली डायमंड का नेकलेस था और इट इज़ वेरी चीप, बहुत सस्ता नेकलेस था, वो सिर्फ 400 फ्रैंक का था, और तुमने जो है वो रियल डायमंड का नेकलेस ला के दिया क्योंकि वो सेम टू सेम वैसा था और तुमको रियल डायमंड का नेकलेस मिला 36,000 फ्रैंक में, इट इज वेरी मोर कॉस्टलियर। सो हियर द स्टोरी एंड। So I hope you are getting some morals over here. थोड़े बहुत morals बता देती हूँ मैं। For example, first of all, let's come with the characters. Characters, Matilda का जो character है she is very selfish, खुद के बारे में सोचती है कि उसको ये भी चाहिए वो भी चाहिए ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, थोड़ी सी harsh है, then spoiled है थोड़ी सी, okay? And greedy है, थोड़ी सी लालची भी है। So this is the character of Madam मेटल डे रॉयसन। फिर नेक्स्ट विल कम टू मॉसर। नाउ हियर यू आर हैविंग वन वर्ड, नाउ दिस इज अ फ्रेंच वर्ड यूज फॉर मिस्टर, जैसे इंडिया में मिस्टर लगाते हैं आदमी लोगों के नाम के आगे, वैसे फ्रेंच में ये वर्ड यूज करते हैं, एंड इट इज प्रोनाउंस एज मासर। ओके, मासर एन को साइलेंट में रखेंगे, मासर। ओके, सो इट इज प्रोनाउंसड लाइक दिस फॉर दिस। इंडिया में हम मिस्टर यूज करते हैं, फ्रेंच में मासर यूज करते हैं। ओके, देन नेक्स्ट यू आर हैविंग मैडम। मैडम फ्रेंच में यूज करते हैं, फ्रेंच में, ठीक है। जो मैडम हम इंडिया में यूज करते हैं उसके लिए फ्रेंच में मैडम यूज करते हैं। सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस। तो मास्टर लॉयसन मतलब जो मेटल डे का जो हस्बैंड था उसका कैरेक्टर, आई से ही इज़ वेरी काइंड, ही इज़ वेरी जेनरस, ही इज़ वेरी हार्ड वर्किंग, ही इज़ वेरी काम, जो उसको गुस्सा नहीं आता उसकी वाइफ के डिमांड्स पे, वो अपने वाइफ को वाइफ की हर एक डिमांड पूरी करता है। दो ही इज़ नॉट अर्निंग दैट मच, स्टिल ही मैनेज टू प्रोवाइड हिज वाइफ अ रॉयल लाइफ, मेड वगैरह सब अरेंज करके देता है अपनी वाइफ को ताकि उसकी वाइफ आराम से रॉयल जैसे रहे। जो भी उसके पास पैसा रहता है सेल्फलेसली वो अपनी वाइफ के ऊपर स्पेंड करता है। सो हियर इज द कैरेक्टर ऑफ मॉयसर लॉयसन। ओके, मिस्टर लॉयसन। देन नेक्स्ट इज मैडम फॉरेस्टर, जो फ्रेंड है मैडम मेटल डे की, उसका कैरेक्टर इज शी इज़ वेरी काइंड, शी इज़ वेरी लॉयल, शी इज़ वेरी हेल्पफुल। उसने डायमंड का हार दे दिया, तो इट वॉज इमिटेशन, बट जो भी उसके पास ज्वेलरी थी वो अपनी फ्रेंड को दे देती है पार्टी में वेयर करने के। सो दिस इज कैरेक्टर ऑफ मैडम फॉरेस्टर। सो नाउ योर मॉरल विच आई गिव सम मॉरल्स टू यू, जैसे कि वॉट इज द मॉरल ऑफ द स्टोरी। मॉरल ऑफ द स्टोरी इज जो भी हमारे पास है वी शुड बी कंटेंट एंड हैप्पी विद दैट, जो भी हमारे पास है उससे हमको खुश रहना चाहिए। वी शुड नॉट ग्रीड दैट हमको ये भी चाहिए वो भी चाहिए क्योंकि मेरे फ्रेंड के पास वैसा है तो मुझे भी वही चाहिए। नो, डोंट बी लाइक दैट ऑफ ग्रीडी। ओके, यू हैव टू ड्रीम ऑफ बिग रॉयल थिंग, ड्रीम करो, सोचो, इट्स नॉट अ बैड थिंग टू ड्रीम अबाउट अ रॉयल लाइफ, बट डोंट एक्सपेक्ट टू टू मच दैट यू विल गेट ऑल दोज थिंग्स विच यू हैव ड्रीम। वो रॉयल चीज़ें जो तुम सोच के रखे हो अपने दिमाग में, पर्सोना बना के रखे हो कि ऐसा होगा, मैं ये लूँगा, मैं वो लूँगा, दो यू आर नॉट कैपेबल ऑफ अफोर्डिंग दैट थिंग, तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं है, फिर भी तुमको ऐसी लालच है कि मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, तो दैट इज़ रॉन्ग। जब पैसे रहेंगे तब वो सब सारी चीज़ें ले लेना, तो इट विल बी लाइक हैप्पी थिंग। जब पैसे नहीं है यहाँ वहाँ से इधर उधर से
उधार लेके बोरो करके अगर तुम कुछ अपने लिए लेते हो तो यू विल नॉट फाइंड एनी हैप्पीनेस, क्योंकि तुमको हमेशा वो टेंशन रहेगा कि मुझे उसको पैसे रिटर्न करने हैं. ओके, सो वॉट एवर यू आर हैविंग विथ यू, ऑलवेज बी कंटेंट और हैप्पी. ओके, जो भी तुम्हारे पास है उसमें खुश रहो, जो भी तुम्हारे पास है उससे प्यार करो और उसमें ही खुश रहो. ओके, देन दिस यू विल लर्न फ्रॉम दिस कैरेक्टर ऑफ मैटिल्डा, बिकॉज मैटिल्डा इज वेरी ग्रेट. उसको ये भी चाहिए वो भी चाहिए, दो शी इज ड्रीमिंग ऑफ रॉयल लाइफ. रॉयल लाइफ ड्रीम करो, उसको पूरा करो, लेकिन खुद के पैसों पे पूरा करो, यहाँ वहाँ से बोरो करके नहीं. ओके, सो दिस इज मॉरल यू आर गेटिंग थ्रू मैटिल्डा. मिस्टर लॉयल सर जो उसका हस्बैंड है उससे क्या मॉडल मिलता है, दैट ही इज़ वेरी काइंड, जेनरस, काम, हार्ड वर्किंग, दिन रात मेहनत करके पैसा जमा करता है, अपनी वाइफ को हर एक चीज़ उसकी पूरी करता है. ओके, सो ही इज़ वेरी काइंड. उसको गुस्सा नहीं आता अपनी वाइफ के ऊपर, उसने जितनी कुछ मिस्टेक्स करके रखी है, वो मनी बोरो हो गया, उनका नेकलेस गुम हो गया, फिर भी उसने उसके ऊपर चिल्लाया नहीं, गुस्सा नहीं किया. ही इज़ काम एंड ही इज़ ट्राइंग टू कम आउट विद दैट सिचुएशन वेरी कामली. ओके, सो दिस मॉडल यू विल गेट विद दिस मिस्टर लॉयसन. मिस्टर देन हाँ, नेक्स्ट वी हैव मैडम फॉरेस्टर. मैडम फॉरेस्टर का जो मॉडल यू विल गेट दैट बी हेल्पफुल टूवर्ड्स योर फ्रेंड. ओके, जो भी है फ्रेंड्स को हेल्प करो, देन ऑब्वियसली यू विल आफ्टर 10 to 20 ईयर्स ऑल्सो यू विल बी लाइक ब्यूटिफुल लाइक दिस मैडम फॉरेस्टर. ओके, सो हियर वी हैव कंप्लीटेड दी लेसन. सो द एंड ऑफ द लेसन इज ड्रीम बिग बट डोंट बी सो ग्रीडी. इफ यू वॉन्ट टू ड्रीम बिग, इफ यू वॉन्ट टू लीव अ रॉयल लाइफ, अर्न दैट रॉयल लाइफ विथ योर ओन मनी, नॉट बाय बोरोइंग विथ एनी वन. किसी और से बोरो करके वो रॉयल लाइफ मत जियो, अपने पैसों पे, अपने दम पे वो रॉयल लाइफ जियो, ताकि तुमको कोई कुछ बोलेगा नहीं कि ये तो मेरे पैसों पे राज करता है, ऐसा नहीं. ओके, अपने पैसों पे, अपने जो भी रहेगा उसके ऊपर रॉयल लाइफ को ड्रीम करो. आई होप यू अंडरस्टूड. या फिर कुछ और मॉडल्स भी याद आ रहे हैं तो यू कैन कॉमेंट डाउन बिलो. सो थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय.